أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گزارش ہے بھی سورت مریم دا مطالعہ چل رہا ہے سورت مریم دے بارے میں عرض کیتی ہے کہ اس دا مرکزی مضمون کی ہے وہ ہے کہ ولد نہ بناؤ باری تعالیٰ دا ولد کوئی نہیں ولد کی ہوتا ہے ولد عیسائیاں نے بنایا ربو عیسائیاں دی بات آ گئی ہے تے میں ایک چیز عرض کر دیاں تڑے سامنے جو بھی ہو جاوے نا مسئلہ میں گستاخی والا جی میں ہن مسئلہ اٹھیا ہے ہاں جی ایک چیز نوٹ کر لو کہ اسلام ساڈے نال زمیاں تے زیادتی کرن توں روکدا اگر کوئی پاگل اٹھ کے تے کوئی ایسی حرکت کر بندا ہے نا تے تسی ان دے اکٹھے کرو جڑے ایویڈنس ہیں تے کاہدے لئی نے کورٹاں تے سارا مسئلہ تھانے کچہریاں ہاں جی ان دے وچ جا کے اپنا مدعا بیان کرو بجائے اس دے کہ چل پاؤنا انہاں دے عبادت خانے ڈھونے انہاں نوں اگ لاؤنیاں ہاں جی انہاں دے گھراں نوں جلاؤنا یہ کس صورت اسلام اس دی تائید نہیں کردا تے اے ساڈے علماء کرام کسے دور وچ وی خیر نہیں گزاری اس لئی انہاں دیاں گلاں ایدو سنیاں تے ایدو کاٹ دتیاں علماء دیاں گلاں کی کرنا ایدو سننیاں نے تے ایدو کاٹ دینیاں نے اوہی لینیاں نے جڑیاں قرآن و سنت دے مطابق ہوئے جڑے مولوی صاحب لگے ہوئے نے اپنے طور تے انہاں لگے رہن دیو ہاں جی تے ساڈے قرآن و سنت وچ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جڑی کہ زمیاں دے بارے ہوئے بھائی اسی انہاں نوں تندی لاؤنا ہاں جی عجیب تماشا بن جانا ہر چوتھے مہینے تو کوئی نہ کوئی انہاں دے ایمان جاگ پاؤندے نے اونج سارا قرآن بدل کے پورے ملکاں دے وچ شرک پھیلا دیتے ہیں آپ دے پیروں دے آپ دے گرے بان کوئی نہیں جنگدا دوجیاں دے چڑھ چڑھ جاندا آپ دے گرے بان نہ کوئی بھی نہیں جنگن واسطے تیار نہ عیسائی نہ ہندو نہ سکھ کوئی بھی نہیں حق تے چلن واسطے تیار مستیاں ہیں ہر پاسے چائیاں ہوئی نے ہاں جی گل تو دو ٹوک اسلام دی گل دو ٹوک باہر اسلام نو انہاں ظالماں نے پتہ نہیں کی دا کی بنا دیتا میں سمجھنا اج دا عیسائی جیڑا ہے وہ اگر اپنی کتاب تے چلے وہ انہوں ایک روڈ وچوں ہڈلس ان دے رستے دے وچ آ جاسن تے ساڈے رستے دے وچ تے ایسی کوئی ہڈلس نہیں کوئی سامنے ایسا مبہم چیز نہیں ہے کی نہیں کرنا ولد نہیں بناونا ولد کیوں بنایا عیسائیاں نے کیوں بنایا وہ بھائی صاحب وہ آخدے نے بھائی ولد نے کی کیتا ہے ولد نو آپ دے سجے پاسے باری تعالیٰ نے کرسی ڈا کے دے بٹھایا ہویا تین دن بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہوئے اوپر باپ کول چلے گئے باپ نے کرسی ڈائی اپنے سجے ہاتھ تے انہوں نے بٹھایا باپ نے آکھیا ساری کائنات دا نظام ہن تسی چلاونا تے آخرت وچ حساب کتاب وی تسی لینا تے اے سارا اے تیسری صدی دے وچ انہاں دے باقاعدہ جڑے عقائد نے مدون ہو گیا جن دے تے انہاں دا متفق علیہ فیصلہ آ گیا امتاں جدوں وگڑدیاں نے بھائی صاحب حد لگ جاندیاں نے ہاں جی تے ولد نہ بنایا جی اے ہن اگے پڑھاں گے بھی حضرت عیسیٰ دی پیدائش ہی ایسی رحمت بنائی باری تعالیٰ نے جی اگر سمجھن تے آمدے لیکن عالمہ نو کون سمجھاوے وہ تو عالم نے بھائی عالم جڑا ہے نا انہوں کھلی چھٹی ہوندی ہے دین نو بدلن دی ہاں جی آئی ساڈا بٹا کنہ نے بایا انہاں نے کی انہاں نے بڑا عروج ویکھیا ہے عیسائیاں نے 44% دنیا دے وچ عیسائیت پھیلی ہے پھر جدو لڑ پئے آپس دے وچ لڑائیاں شروع ہو گئیاں دنگل شروع ہو گئے ہن انے ایک ویٹیکن بیٹھے نے ڈاؤں ڈاؤں کر دے ہاں جی تے اسی کی ہے اسی وی تیجے دن جن دا دل کردا ساڈے بوتھے سیکدا اے کس دیاں نے اے چن چڑھائے ہوئے نے علماء کرام نے او بھائی تسی کی آکھدے ہو ایتھے تے کسے عالم دے مسئلے سامنے تسی فقہی بس اجتہادی بات کر کے ویکھو جڑی اون دے کے مسلک دے خلاف ہوئے بس تہاڈی شامت آ گئی ہاں جی پھر ڈھیر کتاباں دے ہن تسی سر پھڑ کے بہ جاؤ بھائی اے کس ہستی دے نال میرا واہ پائے گیا ہاں جی ولد نہیں بناونا ولد ہن پتہ لگ گیا جے ولد کی کیوں بنایا اللہ پاک دے اقتدار دے وچ شریک کر دیتا اللہ پاک نو ایک رسول ہے
हाँ जी असीं भी मन्ने उन्हां रसूल कौन नहीं मनता, जिहड़ा नहीं मनता मुसलमान फारग है। एक रसूल नूं अल्लाह पाक शरीक नहीं करता, अल्लाह पाक ने दो टोक फैसला दिता। तो इस दी मद्दे विच साड़िया ने की गुल खिलाया, उन्हें आख्या यार शराकत तो बहुत वड्डा गुनाह है, बख्शिश कोई नहीं। उन्हें आख्या जिहड़ियां चीज़ां शराकत दे विच आउंदियां ने उन्हां नूं वैसे तुसीं इबादत ही चों ही कढो, जिहड़ा बारी ताला ने आख्या कि मैं दूजा कोई इलाह भी नहीं बनाया, किसी नूं इबादत दे विच भी शरीक नहीं कीता। इन्हां ने आख्या दुआ नूं इबादत ही चों कढो। हुण डोले ऐसे आ गए डोले, हाँ जी मैं वारी वारी जावां, हाँ जी कमाला ना कर दीतियां, हाँ जी हुण दरवेश भी ने आलम भी ने फकीर भी ने, हाँ जी तो डायरैक्ट आख दिता दुआ इबादत ही नहीं। अजे असी दीन दी बड़ी खिदमत करते पाए, हाँ जी बहुत दीन दा जड़ा ना झंडा असी बुलंद करना पूरी दुनिया दे ला होया पिया जो झंडा बुलंद। मौलवी साहब तू अपने घर की खबर लै, अपनी खबर लै, तू की दुनिया से झंडा बुलंद करना, तू तो इबादत ही चू दुआ ही कढ़ दी। अल्लाह पाक आख दिया पूरे कुरान का मरकजी मजमून से हर नमाज के विच अहद याद कराने बारी ताला नूं ते असी अपने आप नूं दे बारी ताला असी तेरा शरीक कोई नहीं करना, इबादत तेरी करनी ते दुआवां तेरे कोल करनियां, तेरे मंगते हाँ असी होर किधर भी नहीं रजू कर। हाँ जी यह मरकजी मजमून है भाई साहब, और 60 सूरतां दा अज जिस नूं ओ मियां साहब सुनो गल, अज जिस नूं मुख्तलफी मसला बना दिता गया है, जिस बात ते उलमाए किराम आपस में झगड़ते पए ने वह की है कुरान दे विच बई मुबम अंदाज विच ना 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 60 सूरतां दा मरकजी मजमून एक गैर उल्ला मुश्किल कुछ नहीं है। ते हुण हुण साढ़े रिक्शे वाले भी बेचारे आपकी सुबह किवें करते ने, दाता तेरे दर की मलंगनी होई है, हाँ जी ते साढ़े दुकानदार की करते ने वो आपके पीर की वो जी लगी होती फोटो उनका बोसा लैके उन्हें लत्तां हाथ ला के ना आपकी दुकान का काम शुरू करते ने, बरकत लेंदे ने। जिथे आके फोटो शरीयत का की हो, जिथे फोटो होंदा होसीगा उत्थे फरिश्ते ही नहीं बढ़ना राम आंदा। हा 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 हम दसो किहड़े पासे जाइए, या तो फिर हिक एक अखां बंद करके तो इन्होंने मगर लग जा भी ठीक है सत सलाम सरकारां तुसी बहुत दीन की खिदमत तुसी अपनी जिंदगी वक्फ कर दी है, असी हुण तुहाडे दीवाने तुसी जो मर्जी जालम की जाओ असी तुहाडे मगर। यहां नूं आखी ओए उत्थे परां के खड़ो, तू कुरान बदल ले जालमा, असी अल्लाह नूं राजी करन दा कलमा पढ़िया, आलमा नूं राजी करन दा कलमा नहीं पढ़िया। ये दो काम ने हुण एक फाड़ लो भाई साहब, या तो इन्हें चिट्टा धोता जवाब दो उत्थे बोए तू सा गोल खिला लैने, या फिर कलमा इन्हों का पढ़ लगे। गल क्लीयर हो गई, कोई बहां मैं तो दसो कोई अलूयत दे विच कोई वलद बनावण दे विच कोई बहां है, कोई बहां किदों आया बहां तो कुरान च बहां। बात चल रही है हज़रत ईसा अलैहि सलातो सलाम की पैदाइश की, हुण वेख्या जे बारी तला किस तरह खदा, मैं तो रहमत बनाई आई तुहाडे वास्ते, हेलो ए यहूदियो ए ईसाईओ मैं तो रहमत बना के भेजा भाई तुहाडे अखा खुल जावन मेरी कुदरत के बारे च कि मैं किनियां कुदरतां दा मालक हाँ। तुसीं की बना दिता वह यहूदियां, तुसीं की बनाया है वह ईसाइया, तुसीं की बनाया है। हुण जिहड़ा ईसाई पादरी ईसा पुछदे ने ओ जी होर कोई नबी दसो जी जिहड़ा बगैर बाप तों पैदा होया, हुण तुसीं दसो बई उन्होंने की असी जवाब देने, असी आने हज़रत आदम का वालद दसो, हज़रत आदम की मां दसो। हुण चाहिए तो टिक जा, हक तैनू पता लग गया है बे हक की है, माल चौधरा इन्नी के मारते ने तो पैर चुमन वालों की तादाद, हाँ जी हक नहीं लभना चाहता कोई, हक तो मुसलमान खो बैठे वो तो ईसाई ने जिन्होंने हद विच की है इन्हू उतारिया भी असी है तो हिफाजत भी असी करसा है। अज मुसलमान तैनू पता नहीं क्यों तेरे इतबार टुट गए, हाँ जी फरमाया जा रहा काल कजा लेके हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जदों अम्मा मरियम को आए ना, हाँ जी
ते उन अचंबा कीता, मेरी शादी नहीं हुई, मेरे बच्चा किवें हो जासी। हज़रत जिब्राइल आखण कज़ा लेके इंज ही होना बगैर शादी। हाँ जी, अम्मा की मंगनी पहले हो चुकी है यूसुफ नाल, अम्मा की मंगनी पहले हो चुकी आई, रुखसती नहीं हुई आई। उस तो पहले बारी ताला की तरफ पैगाम आ गया कि कुंवारी मरियम दे बेटा हो सीगा। तो यूसुफ ने इस खौफ तू कह मैं तो डर जासा, उन्हें सोचा कि मैं मंगनी तोड़ देव। फरिश्ता आ गया, उन्हें आख्या आर्डर नहीं तेन मंगनी तोड़न का, लैके आ घर अम्मा मरियम। अम्मा फिर यूसुफ दे कोल रही। हाँ जी, तो हज़रत ईसा अलैहि सलातो सलाम पैदा। काल रब के होवा अलैया हय्यन, तेरे रब फरमान गलिया कि मेरे लिए कड़ा औखा काम है, मेरे लिए औखा काम है, बगैर बाप दे औलाद पैदा करनी मेरे लिए तो कोई ये नहीं है, ये मेरे लिए औखा नहीं है कोई काम है। वाले ना जा रो, मैं क्यों करना है, अटियालो जी काज वजह। हाँ जी, मैं ये वजह की है, मैं क्यों बगैर बाप दे हजरत ईसा पैदा करना है। जले हो गए, मस्त मलंग हो गए, कौन यहूदी, यहूदियों का बेड़ा गर्क होया पिया है। ए टोटे टोटे हो गए, कोई उदे बूथा सजाई बैठा ही, कोई उत्थे बूथा सजाई बैठा ही, हर बंदा आपदी अनुकी सदने बाल के सिकी जाता ही। सारे मौलवी ते मैं सोचिया इन्हें मेहरबानी करा, हाँ जी एक ऐसी निशानी भेजा जी तईद कर पर लै लवे, मैं तो रहमत बना के भेजा। हाँ जी, आ जा तन ले निशानी व रहमत, मैं तो रहमत बना के भेजा। हा यहूदियां, तुसी की चंद चढ़ाए? अच्छा, ये कोई अवली मखलू आ जेड़ा दिमाग दे विच कोई कीड़ा होंदा है ना। हाँ जी, ये कीड़ा जेड़ा है ना कि मैं चौधरी, मैं हुण ना नबियां दा पुत्र, मैं नबियां दे घर जमया, इन्हां दे दिमाग दे विच कोई खास कीड़ा। ये जेड़े यहूदी ने ना, तौबा नऊज़ बिल्ला, इन्हां ने पुठे पुठे गाने बनाए हुए ने हज़रत दिशान दे विच, ईसा अलैहि सलातो सलाम दिशान दे विच गुस्ताखी दे गाने बनाए हुए। कीड़ा भूसा जड़ा भर गया दिमाग के नबी दे इयां दे जड़े होंदे ना औलाद, वो जो मर्जी करे। अज आ साडे वाले बेली ए इन्हां नूं खा गई कि असीं तो नबियां दी औलाद, टुरदे इंज ने जिवें ए रब को टुरिया जांदा। इन्होंने टोरां बदल लईआं ने ज़ालिमां ने अपणीआं। हाँ जी, ये ऐसी कोई बिगड़ जांदा बंदा जदों दिमाग दे विच कोई हरकत आ जांदी, तकब्बर आ जांदा। हाँ जी, वो तकब्बर किसे पासे नहीं रहण दिंदा। रहमत बना, रहमत मिन्ना साड़ी तरफ आई रहमत निशानी वकान अमरम मकजिया। ये तो तय हो गया मामला, ये तो गल ही तयशुदा है, बगैर बाप दे पैदा करना तो असी करना तो असी कीता। हाँ जी, फहामा लात हो गया हमल, अम्मा नु हमल ठहर गया। फन तबा जात में ही मकान कसीया, वो घर वालों तो सैड दूर की जगह पर रहने लग गए। हमल हो गया, जो हमल हो गया तो परेशानी, हूँ सैड से अपने आप को लाख कर लिया। हाँ जी, मकान की थोड़ी जी दूजी जगह थे, मेरे ना की बनिया। हाँ जी, थोड़ा एक कुवारी जड़ी है बच्चा जने साडे मुआशरे का हिसाब ला लो। हाँ जी, फाजा अहल महादो इलाज जिज इन नखला, बस लगी फिर दर्द। हाँ जी, जड़ी बच्चा जनने वाली होंगी है दर्द जे, तो अम्मा फिर ना खजूर का दरख्त आ उनके थले जा बैठियाँ, उत्थे जदों बैठियां। हाँ जी, कालत या लैतनी मित, वो आखन लगियां मैं काश मर गई होंदी, हाय अफसोस मैं मर गई। तुसी अंदाजा ला लो, भावें फरिश्ते आन के पैगाम देंदे पए ने इलहाम नाल नाल हो रहा अम्मा नूं, लेकिन भाई जो तकलीफ है, जो बोलियां वजियां उन्हें जालमां ने यहूदियां ने जो कीती, तो फिर वह भी सामने। हाँ जी, ते कबल हाजा, इस तू पहले कि मैं बच्चा जन दी व कौन तो नसियन मनसी आ, मैं उवें भूली बसरी हो गई होंगी, हूँ मर गई होंगी, लोग मैंने भुल गए होंगे, कोई मरियम ही आई नसियम मनसी आ। फना दा हा मिन तहते हा, थलो आई आवाज अपड़ गए जिब्राइल अलैहि सलातो सलाम, उन्होंने आखिया या मरियम, ऐ मरियम अल्लाह ताजानी, ना परेशान हो, गम ना कर मरियम, गम ना कर, अल्लाह ताजा नहीं, तेरे मालक का पैगाम आ गया ही तेरी कण ते, अरशे बरी का मालक आई, अल्लाह ताजा नहीं, कद जाला रब के तहत के सरी, अपने पैरों ले तो वेख, ठंडे पानी का चश्मा जारी कर दिता तेरे मालक ने। हाँ जी, तेरे वास्ते तो चश्मे जारी हो गए नहीं, वहुजी लेके बेजे से नहला, ते जरा टाणी हिलावे ना, ए खजूर दी शाख नू हिला,
हैं एक शाख नू हला तू सा के तो हलाए के रोता बन जनिया तेरे ते ताजा खजूरां डिगणिया। हाँ जी एक टाणी हला ठंडे पानी का चश्मा हो पी ए की कर एक टाणी हला तेरे ते खजूरां डिगणिया ताजा फकुली खा वशरबी वशरबी और ते पी। हाँ जी चश्मे का पानी पी व कर रही है ना ठंडी रहो अपनी अखा ठंडा रख कुछ भी नहीं तेरा कुछ नहीं कख भी नहीं बिगाड़ सकता व कर रही है ना। हाँ जी असी तेरे पिछे हाँ फैमा तारा जिन्ना मेरे नाल बाशर आहदा कोई भी वेखे इंसान है। हाँ जी तो उन्होंने की आखी फकूल इन्नी नजर तो लिर रहमान है सौमा उन्होंने आह मैं तो रोजे की नीयत चाह मैं तो रोजे की नीयत की है रहमान वास्ते। हाँ जी फलानू कल मल यौमा इनसी अज मैं किसी बंद कोई गल नहीं कर रही जा। हाँ जी इनसी फतथ बेही कौम हा लेकिन कौम नू कितने चैन आवे। हाँ जी कौम आ गई सारी इकट्ठी होके अम्मा को। हाँ जी आ गई तह मिल हूँ अम्मा बच्चा चाया वे तह मिल हजरत ईसा अलैहि सलातो सलाम काल या मरियम लकद जेती शयान फरिया ए मरियम ए सही काम नहीं किया शयान फरिया कौम आखन लगी मरियम ए काम नहीं सही होया जो भी होया पूरी बिरादरी दी नक कटी गई या उखता हारूना ए हारून दी बहन है मां काना बू के अमरा अमरा सौ तेरा प्यो भी तो इो जहा बंदा नहीं है हारून दी बहन आ तेरा प्यो इो जहा बंदा नहीं हा नेक बंदा हा व मां कानत उमो के बगीया और तेरी मां भी बागी नहीं है। हाँ जी ये तदाल तू अगे नहीं बदन आई है हूँ तुम अंदाजा ला लो भी किस हालत दे विच हज़रत ईसा अलैहि सलात व सलाम इस कौम लई रहमत बन के आए लेकिन जालमां नू यहूद कोल की सरी ते ईसाइयां कोल की सरी। हाँ जी तीसरी सदी दे विच तुहानूं दसदा पूरी ईसाइयत मुतफक उन्हां लै होकर फैसला कर लिया कि वह खुदा ने एक रसूल नू खुदा बनाउणा किन्हां ने बनाया अवाम ने बनाया उलमा ने बनाया भाई साहब उलमा दियां मीटिंगां होंदियां रहियां आलमी लैवल दियाँ उत्थे डिकलेयर किया गया कि हज़रत ईसा अलैहि सलात व सलाम ए बाप बेटा ते रूहुल कुदस। अच्छा ओ तुसी अंदाजा ला लो अज मैं साडे बेलियां नूं पुछिए ना बई ये दस्या जे बई ये फिर किहड़ी आयत दे विच लिखिया होया है बई गैरुल्ला मुश्किल कुशा हुंदा ओ सारा कुरान भरिया पिया मैं कहा कोई हिक तां दस अल्लाह दे बंदे आ इस तईं नूं भी सबरे वसरा। अच्छा मैं क्या अच्छा ये तो साडे बेलियां ने जवाब अच्छा उहनूं पुछ लो बई तुसी कोई दलील दो बई अकली दलील तुहाडे कोल कोई दलील है बई एक रसूल नू जू बनांदे पए खुदा वो आखदे ने आ मुसलस नहीं होंदी हाँ होंदी है मुसलस ते इहदे तीन कोने बराबर ने च नहीं होंदे। हाँ जी उत्थे मुसलस बनांदा पिया लकीरां मारदा पिया है और मौलवी साहब एडा बेवकूफ बनाई खड़ोता है ते तुसी की मुरब्बा बना लो आया अठ कोने बना लो सौ कोने बना लो ते उन्हें की आखना लकीरें ना बजन यार इंज कर दे जे मौलवी मूँह तो मुन के तुहाडी भरा कर सन इसलिए भाई परेशान नहीं होना कुरान दे नाल जम जाओ फिर जो मर्जी हो फिर ये कुछ भी नहीं कख भी नहीं बिगाड़ सकते मालिक तो राजी हो सी ना वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।